हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पे देख सकते हैं बिल्ली का बच्चा है जो पहले आप लोग को वीडियो में दिखाए हैं। इसकी मम्मी 5-6 दिन हो गया अभी वो आई नहीं, ना उसका पता, और हम लोग इसको पाल रखे हैं। बिल्ली जो है इसको मुंह में लेके बच्चे के भाग रही थी। इसके गले पे यहाँ पे चोट आ गया है दोस्तों। इसका गला एक तरफ टेढ़ा हो गया है, इसके लेकर ये डोल नहीं पा रहा है। और ये देखिए इधर मुर्गी का चूजा है, बहुत ही प्यारा है, छोटे छोटे हैं दोस्तों। और ये बाबू बिल्ली को खिला रहा है। ऐसे न पकड़ो, छोड़ो इसको, कोशिश करने दो बैठने के लिए। अभी बैठ नहीं पा रहा है दोस्तों। इसका गला जो है एक तरफ दब गया है। इसकी मम्मी जो बिल्ली है ना, मुंह में पकड़ के भाग रही थी इसके लेकर दोस्तों। कोशिश कर रहा है, देखिए ठीक होगा कि नहीं। छोड़। इधर रैबिट है दोस्तों, देख सकते हैं, बहुत ही प्यारा रैबिट है। इसके पेट में बाबू है। बहुत शांति से रहता है घर में। और ये बिल्ली का बच्चा है। इसके गले में चोट आने की वजह से इसका सर टेढ़ा हो चुका है दोस्तों। देख सकते हैं, अभी हमने दूध उसको पिलाया। मुर्गिया तेरे डरा था। छोड़ दो, छोड़ो रैबिट को, छोड़ दो, छोड़ दो। छोड़ दो रौनक, उसको छोड़ो, उसको कोशिश करने दो खड़ा होने को। रैबिट इधर चूजे के साथ खेल रहा है दोस्तों, देख सकते हैं। वो भी घबरा गया है। ये सब कहाँ से आ गए हमारे घर दोस्तों। इधर ही है, यहाँ पे के कर रहा है दोस्तों। अब क्या करे, इसका गला एक तरफ टेढ़ा होने की वजह से बैठ नहीं पा रहा है। अभी कुछ कोशिश करेंगे, कपड़ा वपड़ा बांधेंगे दोस्तों कि ठीक हो जाए। देख लीजिए, बंद करके जाओ, सब चूजा बाहर भाग जाएंगे। देख सकते हैं, ये सब इधर सब लोग जा रहे हैं, उधर ही भाग रहे हैं दोस्तों। इधर इस बेचारे का देख सकते हैं। इसको उठा के इसमें डाल दो, इसी में रहता है दोस्तों। डाल दो इसी में, हाँ डाल दो, उसी में जाने दो, अपना खेलने दो। सकते हैं, इसका गला सोज नहीं हो पा रहा है। बहुत दुख की बात है दोस्तों। इसके गला में इसकी मम्मी ने काट दिया है। उसको ना बंद करो, बस इसमें बिल्ली रहेगा, इसको निकाल दो। देख सकते हैं, मत जाओ रौनक, सब चूजा बाहर भाग जाएंगे। बंद करो गेट। देखो देख सकते हैं, इसका मूड़ी टेढ़ा होने की वजह से दोस्तों डोल नहीं पा रहा है। नहीं, अब तक डोलने लगता। बहुत ही प्यारा क्यूट बच्चा है।